हमारे पास ये गाड़ी आई थी वॉक्सवैगन का बेंटो। गाड़ी मिसिंग कर रही थी, कहीं इंजन काम करा रखे हैं कस्टमर ने, इसमें पेंट का भी काम कर रहे हैं। और ये हमारी गाड़ी स्टार्ट है। ये कोई लाइट नहीं है मीटर के अंदर के स्कैन करने के लिए। हमने इसको स्कैन करा था तो फाइनली कोड आ रहा था, आप लोग को दिखा रहे हैं, इसमें आएगा। यहाँ डालना पड़ेगा VW वॉक्सवैगन। ओके कर दिया हमने और सिस्टम डायग्नोज हो रहा है। हमारी गाड़ी स्टार्ट है। यहाँ में सिस्टम सिलेक्ट करेंगे सारे, हमने सिस्टम डायग्नोज करेंगे। प्लीज़ वेट, सिस्टम डायग्नोज हो, सारे सिस्टम डायग्नोज हो गया है। कोई लाइट नहीं है।